बारिश पई है तो गड्डी वाहवा गंदी हो गई है, वेख रही पिछे। हूँ इन धुआ के लिया सर्विस स्टेशन पर चले गए। एक मिनट ठहर जा बिल्ले, हूँ आप चलिए सर्विस स्टेशन पर है। तो हूँ असी आ गए थे सर्विस स्टेशन पर। गड्डी बड़ी गंदी हुई पी सी, तुहानू पता बारिशां 2-3 दिन हो गया लगातार पै रही बारिशां, तो उनकी वजह से गड्डी ने सारा जंग फड़ लेना है। लिहाजा कि ताज़ा ताज़ा ही धोइए तो बेहतर होगी। उन्हें सर्विस स्टेशन पर लैन हूँ इन्हें धुआने गड्डी, उस बाद डीजल मरवाऊँगा। डीजल मरवा के फिर जिमें मर्जी कोई अचानक बारिश आ भी जाए तो फिर जंग नहीं पैगा। इस करके लिहाजा कि तैयार की बेहतर होंगी है। तैयार करोगे कि 4 दिन चीज़ वध चल जाएगी। तो इस करके मैं तो मेरा बिल्ला क्यों बिल्ले सर्विस स्टेशन पर आए आप गड्डी धुआन लिए है ना। तो घर रोंदी पिस तेन मैं आप गड्डी धुआ के लगे तो असी गड्डी धुआन ले चले। वैसे ही सामने सर्विस स्टेशन तो गड्डियाँ धो गई ने। तो मुकम्मल असीं तुहानूं वीडियो विखाने गड्डी धोने की, किवें धोंदे ने, किवें डीजल मारते, सारा सिर तुहानूं विखाने गड्डी सर्विस हुंदी। अभी हम इजाज़त चाहते हैं आपसे। गाड़ी हमारी डूब चुकी है तो अभी हम जा रहे हैं घर को। वो भी हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो शेयर कमेंट करना, चैनल सब्सक्राइब करना। हमारे चैनल का नाम है आलम बदेसी व्लॉग। तो व्लॉग की हर वीडियो आपको रहेगा। ओके, आपको हमारा व्लॉग पसंद आया तो शेयर कमेंट चैनल सब्सक्राइब करना। ओके,